आज मैं 3:30 में नींद खुल के उसके बाद मैं सोया नहीं है। कहीं से कहीं आवाज़ आती, पापा मैं आ गया हूँ। राजा की आवाज़ सुनाई देती है आपको? आवाज़ आती है, बस पलंग पे पड़ा रहता हूँ कि कहाँ मैंने शादी कर दी है, इससे हत्यारे के वहाँ पे। तो आज मेरा बेटा मेरे पास ही नहीं है। इसके बारे में क्या बोलो, उसको से पाताल, वो कौन सा कहते हैं वो, क्या पाताल, काला पानी सजा मिलना चाहिए। फांसी से कुछ नहीं होगा, फांसी तो माफ़ करके फिर वो कोर्ट कचहरी करके फिर आ जाएगी, मगर फिर वो हत्या करना चालू कर देगी। वो किसी दूसरे राजा की हत्या करेगी, ऐसा कहना? हाँ, वो तो फिर दूसरे को टारगेट बनाएगी ना, टारगेट बनाएगी वो। सोनम की निशानी इस घर में है कुछ की आप सब कुछ आपने मिटा मैंने दिया? सब निकाल के फेंक दिया बाहर। ऐसे हत्यारे की चीज़ रख के क्या करूँगा। बस देखिए इस वक्त